थोड़ा सा बाइक जाने वाला गैप मिल जाए ना बस। पागल क्या बोलूं मैं। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। और आज देख सकते हो मैं निकला हूँ एक नाइट राइड पे, और ये मेरा मेन चैनल है। तो आज से मैं सोच रहा था कि इस चैनल में डेली ब्लॉग अपलोड करूँ, ठीक है? तो आप लोग सपोर्ट करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और ये चेक करो, मैं कब से वेट कर रहा था कि थोड़ा सा गाड़ी कम हो जाए, लेकिन हुआ नहीं, बट क्या करें, ठीक है। तो आज ख़तरनाक राइड होगा, हाइपर राइड होगा। तो ब्लॉग पूरा देखो, एंजॉय करो और आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, ठीक है। बहुत दिन मैं इस चैनल में वीडियो नहीं डाला और आज से सोच रहा हूँ कि परमानेंट वीडियो डालो, ठीक है। तो यार आप लोगों का सपोर्ट चाहिए और बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, ठीक है। मैं इतना दिन इस चैनल में ब्लॉग नहीं बनाया, तो आज से इस चैनल में कंटिन्यू एक्टिव रहूँगा, ठीक है। तो इस चैनल में सपोर्ट दिखाओ और ज़्यादा से ज़्यादा, और वीडियो को भी शेयर कर देना। और वीडियो पूरा देखना, मज़ा आएगा यार आप लोगों को, क्योंकि आजकल मैं ज़्यादा नाइट राइड करता हूँ। और नाइट राइड में आप लोग जानते ही होंगे हाइपर राइड होता है और मज़ेदार राइड होता है। तो आज निकला हूँ हाइपर राइड, मज़ेदार राइड करने वाला हूँ। तो ब्लॉग पूरा देखो, एंजॉय करो और चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कमेंट कर देना। और अभी जस्ट कुछ देर पहले आप लोगों ने नोटिस किया, एक बाइक मतलब B3 बहुत तेज़ स्पीड में निकली। तो कोशिश करते हैं पकड़ने का, जाते हैं देखते हैं पकड़ पाते हैं कि नहीं। थोड़ा रिस्की होता है नाइट में राइड करना, क्योंकि स्पीड ब्रेकर वगैरह रहता है ना। पर क्या है यार, तुम्हारा भाई के लिए सब कुछ नहीं है। और ये रही आगे B3, दिखाता हूँ आप लोगों को। पागल क्या बोलूं मैं। ओह माय गॉड, बैड लक। वो लेफ्ट ले लिया और मैं जाऊंगा अभी सीधा। सच में गाइस, जो नाइट राइड करते हुए मज़ा आता है ना, वो अलग ही है। आप लोग करके देखो, कितना ज़्यादा मज़ा आता है, आप लोगों को पता चल जाएगा। और वैसे मेरे को तो बहुत पसंद है नाइट राइड करना। आप लोगों को कैसा लगता है कमेंट में बताओ। थोड़ा सा बाइक जाने वाला गैप मिल जाए ना बस। अभी ये बंदा लेफ्ट मार देता ना, खत्म, कहानी खत्म हो जाता इधर ही।
गाइस देख रहे हो, ये मज़ा आता है नाइट राइड में। और गाइस आज का ब्लॉग इतना था, और ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर कर देना, और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। ये मेरा मेन चैनल है, और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, ठीक है, बाय।